कभी देखा है कोई सपना जो शोर नहीं करता, बस सही वक्त का इंतजार करता है? पोर्शे 911 भी वैसा ही था। 1964 में आई। लोगों ने कहा ये सिर्फ दिखने के लिए बनी है, टिकेगी नहीं। पर उसने जवाब दिया रफ्तार से, हर मोड़ पर, हर रेस में खुद को साबित किया। 911 सिर्फ कार नहीं है, ये कहानी है उस इंसान की जो भीड़ से अलग चलता है, जो मोड़ों से नहीं डरता, उन्हें काटता है। इसने दुनिया को सिखाया क्लास, करेज और कंट्रोल जब एक साथ आते हैं तो लेजेंड पैदा होता है। अगर तुम्हारे अंदर भी वो चिंगारी है जो सब कुछ चुप कराना चाहती है अपने काम से, तो फॉलो कर